पानी नहीं है बिल्कुल भी। देखो कुछ नहीं है यहाँ, पानी पानी की कह नहीं है, कहते हैं लाइन बिछाएंगे, टंकी लगवाएंगे, ये लगवाएंगे, कुछ नहीं होता है यहाँ। बस झिलासा दे जाते हैं कि हाँ सुविधा करवा देंगे, कुछ नहीं होता है यहाँ। पानी नहीं है, घर में भीते बर्तन लुढ़क रहे हैं, क्या करें। वो रेखा गुप्ता थोड़ी ना पानी भर के नहीं पिवा जाएगी। बड़े वादा करते हैं कि पानी हम दिलाएंगे, हम लाएंगे, करेंगे, लेकिन जब चुनाव हो जाता है, जीत जाते हैं, तब उसके बाद कोई नहीं आता है। अगर उनके दफ्तर जाते हैं तो वहाँ धक्का मार के भगा देते। नेतन का वोट दे के यहाँ परेशान होंगे दिल्ली में। जब वोट लेके होता है तो ये 36-12 हाथ जोड़ के खड़े रहते हैं, उसके बाद नहीं देखते कहाँ क्या हो रहा। एक गुजारिश है कि हमारे यहाँ पानी के पाइप बिछा दे, हमें पानी की बहुत परेशानी है।